अगर आप एक गिलास पानी में चुकंदर के छिलके डालकर 5 मिनट तक उबालते हैं, जब तक कि पानी गहरा लाल ना हो जाए, उसके बाद इस पानी को छानकर इसमें नींबू डाल देते हैं और इसको रोज सुबह खाली पेट पीना शुरू कर देते हैं, यकीन मानिए 10 से 15 दिनों में आपकी त्वचा एकदम जवान और चमकदार हो जाएगी, बिल्कुल बच्चों जैसी कोमल हो जाएगी। इतना ही नहीं, इससे खून की कमी भी ठीक हो जाती है, एनर्जी बनी रहती है और हृदय के लिए बहुत ही फायदा करेगा। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। राधे राधे सभी को।